शायद तुम्हारे मन में कहीं ना कहीं ये सवाल पैदा हो रहे होंगे ना। शायद तुम मुझसे पूछना चाहते होगे कि मैं खुश हूँ या उदास, मैंने मूव ऑन कर लिया या फिर आज भी मैं वही हूँ जहाँ तुम मुझे छोड़ कर गए थे। तो मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि हाँ, मैंने मूव ऑन कर लिया है। मैंने तुम्हारी यादों को बहुत पीछे छोड़ दिया है और अब इस न्यू ईयर पर मैं सब कुछ भुला देना चाहती हूँ, तुम्हें भुला देना चाहती हूँ।